जय श्री राम। श्री मनोकामना सिद्ध हनुमान जी मंदिर महुआ आज रोज तारीख 21 सप्टेम्बर 2025 रोज बटुक भोजन राखेल छे। बटुक भोजन की प्रसादी में पेंडा की प्रसादी पटेल परिवार अमदावाद तरफ से आवेल छे तथा चेवड़ा की प्रसादी मार्केटिंग यार्ड में रश्मिभाई तरफ से आवेल छे अने गुंदी गाठिया राम भरोसे राखवामां आवेल छे। जय सिया राम। हालो बापा हालो, रामनु नाम लेता जाओ, सीताराम बोलता जाओ। हालो बेटा हालो, सीताराम बोलता जाओ। हालो बेटा हालो। जय मनोकामना सिद्ध हनुमान जी बापा, जय काल भैरव दादा। हमारी आ चैनल ने फॉलो करो, शेर करो और सब्सक्राइब करो जेथी करीने अमे आवा नवा बटुक भोजन करावता रहीए। जय श्री राम। जय श्री राम। श्री मनोकामना सिद्ध हनुमान जी मंदिर महुआ आज रोज तारीख 21 सप्टेम्बर 2025 रोज बटुक भोजन राखेल छे। बटुक भोजन की प्रसादी में चेवड़ो पेंडा गुंदी गाठिया राखवामां आवे छे। गुंदी गाठिया की प्रसादी राम भरोसे आवेल छे। चेवड़ो मार्केटिंग यार्ड में रश्मिभाई तरफ से आवेल छे अने पेंडा की प्रसादी अमदावाद थी पटेल परिवार तरफ से राखवामां आवेल छे। जय श्री राम। ये मिनट ऊपर है। आलोक क्या है? जय सिया राम। श्री मनोकामना सिद्ध हनुमान जी मंदिर महुआ पेंडा की प्रसादी अमदावाद पटेल परिवार तरफ से पेंडा की प्रसादी आवेल छे। जय सिया राम। जय सिया राम।